morning. Welcome back to Silver Bells English Medium School. Today we will start our new lesson in SS, Ancient Towns and Scriptures, with two old towns and about that. Okay, today topics we will study over here. Town planning kiska hua tha? Harappa, Mohenjo-daro, Lothal, Dholavira, Kalibangan, Ratigadi. And about the economic life in Harappan civilization. These two topics today we will study. Children, please take out your textbook. Now, I'm going to study the lesson. Lesson number 3. We often hear two words, culture and civilization. हम हर बार दो वर्ड सुनते हैं. One is culture, another is civilization. Culture means क्या होता है? हमारी संस्कृति. Okay, and civilization is that is developed by the human beings. Okay, so I hope now you understand culture, what is culture and what is civilization. Do you know its meaning? Culture is a matter related to human life. Culture is related to that? The matter which is related to the human life. While civilization is developed by human beings. Civilization kaun develop karega? It is developed by the human beings. That is called civilization, which he creates with his own caliber, skills and creative skills. जो civilization होता है वो किससे create होता है? Caliber means mental ability. Caliber means what? Mental ability. जो इंसान अपनी खुद की mental ability से बनाता है. Skills, as you know, and creative skills. Egypt, Mesopotamia, India, China, Rome exhibit such great civilizations of human society. Centuries old civilizations still inspire human life. जो old civilizations है वो हमें human life को क्या करते हैं? Inspire means motivate करते हैं. They motivate human life. Out of this civilization, we shall study about Harappan civilizations. Now today we will study about Harappan civilizations. We know Harappan civilizations also as the Indus Valley civilizations. Harappan civilizations हम लोग कौन से नाम से भी कह सकते हैं? We can also call as the Indus Valley civilizations. Remains of these civilizations were first discovered from Harappa in 1921. Remains means क्या होता है? Evidence, proof. Evidence जो होते हैं, वो कब हुए थे? When it was discovered, it was first discovered from Harappa in 1921. वो Harappa में discovered कौन से साल में हुए थे? 1921 में हुए थे. Many of the places, the civilization in the northwestern part of India include Harappa, Mohenjo-daro, Lothal, Dholavira, Kalibangan, Ratigadi, etc. See the location of the places of Harappa civilizations in the map 3.1. Let's get introduction of town planning of some of the major cities and their features. Means features with important characteristics. In the map 3.1, you will see that Harappa civilizations mein kya kya civilization hua hai? Mohenjo-daro, then Kalibangan is also you see in the map, Manda, then Lothal in the near Ahmedabad. It is in Ahmedabad district, Lothal, Dholavira. Okay, now we will study about town planning. उनके town planning कैसे थे? Harappa civilization में town planning कैसे बनाए थे? How the houses were made? About all we will study the town planning. उसकी पूरा detail हम लोग town planning में पढ़ेंगे कि Harappa civilization कैसा था, कैसे बना हुआ था. Organized town planning was the most important features of Harappa civilization. कहीं well planned town. Organized means क्या होता है? Well planned. Well planned town planning was the most important features of Harappan civilization. All the towns were well planned in similar way. Sare towns kaise plan kiye the? Same way. Similar way means same way. Like row house. In all the places fort was on the west side. Harappan civilization mein sare fort, yani fort matlab kya hota hai? Kile. Fort means kya hota hai? Kile. Jo sare kile the वो कौन सी डायरेक्शन में थे? वेस्ट वर्ड यानी वेस्ट साइड. किले सारे थे वो वेस्ट साइड में थे और उनकी कॉलोनी थी ऑफ कॉमन पीपल. जो कि कॉलोनी थी ना
जहाँ पे पीपल लोग रहते थे वो कौन से डायरेक्शन में थे? ऑन द ईस्ट साइड. ओके, किले थे दैट इज ऑन वेस्ट साइड एंड फोर्ट ऑन वेस्ट साइड एंड द कॉमन पीपल कॉलोनी वो कौन से साइड में थी? इट वॉज इन द ईस्ट साइड. हाईवे सेपरेटेड बोथ ऑफ देम. हाईवे क्या करता उन दोनों को सेपरेट करता था. कैसे? द फोर्ट ऑन द वेस्ट वॉज सराउंडेड बाय अ फोर्टनेस. जो किले थे, जो फोर्ट है, किले, फोर्ट मतलब क्या होता है? किले. जो किले थे वो कौन से डायरेक्शन में? वेस्ट डायरेक्शन में थे. उसके सराउंडिंग क्या थी? बाउंड्री, वॉल बाउंड्री. हमने देखा होगा फिल्म में जो किले होते हैं उसके आसपास क्या होती है? बाउंड्री बनी होती. वो बाउंड्री किससे बनी होती? वॉल से, यानी दीवार से बनी हुई बाउंड्री. ओके, सो द फोर्ट ऑन द वेस्ट वॉज सराउंडेड बाय अ फोर्ट्रेस. मोस्ट प्रोबेबली रूलर्स वुड हैव लिव्ड इन द फोर्ट. वो फोर्ट में कौन रहते थे? रूलर्स लोग. ओके, फोर्ट में कौन रहता है? रूलर्स. और फोर्ट किससे बना होता है? ब्रिक्स वर ऑफन यूज्ड इन देयर ओन इन देयर टाउन स्ट्रक्चर्स. ब्रिक्स वर ऑफन यूज्ड इन देयर टाउन स्ट्रक्चर्स. टाउन स्ट्रक्चर्स जो टाउन बना हुआ होता है उसको वो टाउन किससे बना था? ब्रिक्स. ब्रिक्स मतलब क्या होता है? ईंटे. ईंट देखी होगी आपने, जो हमारा हाउस बनता है किससे बनता है? ब्रिक्स. जो है कॉल ईंट. ओके, सो ब्रिक्स वर ऑफन यूज्ड इन देयर टाउन स्ट्रक्चर. नाउ लेट अस स्टडी अबाउट वेरियस फीचर ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन. अब हड़प्पन सिविलाइजेशन में क्या क्या और फीचर्स है दैट विल स्टडी. आई होप टिल हियर यू अंडरस्टूड. मेन फीचर्स ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन वॉज देयर ऑर्गेनाइज्ड हाउस अरेंजमेंट. अब हमने देखा कि किले कौन से साइड में थे, हाउस कौन से साइड में थे, फोर्ट कैसे थे. बट नाउ वी विल सी कि हाउस अरेंजमेंट कैसा था. हाउस जो अरेंजमेंट की थी हड़प्पन सिविलाइजेशन में, जो घर बने थे वो किस टाइप से बने थे, कैसे थे. हाउसेस वर कंस्ट्रक्टेड ऑन द हाई प्लेटफॉर्म टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम फ्लड एंड डैम्पनेस. डैम्पनेस मीन्स क्या होता है? प्रोटेक्ट फ्रॉम वेट. गीला होने से बचने के लिए. गुजराती वर्ड रिकॉर्ड विनाश, विनाश से बचने के लिए. तो हाउस कैसे बने होते? अब हमने देखा होगा कि बारिश में काफी घरों के अंदर पानी आ जाता है तो वो लोग क्या करते हैं, वो अपना घर थोड़ा ऊपर बनाते हैं ताकि बारिश में पानी हमारे घर में एंटर नहीं हो. तो लोग क्या करते हैं, अपना घर लैंड से थोड़ा ऊपर बनाते ताकि बारिश में पानी उनके घर में नहीं आए. वैसे उस टाइम के लोग भी यही ऐसे घर बनाते थे कि उनका जो घर होता है वो लैंड से थोड़ा ऊपर होता है. वी मीन्स वी कॉल कॉल एज हाई प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म थोड़ा ऊपर. सो उनका जो घर होता है, जो मकान वो बनाते हैं, अपना जो हाउस वो बनाते हैं वो लैंड से थोड़ा ऊपर बनाएंगे ताकि उनके घर में कभी भी जो बारिश आए या कोई फ्लड आए तो घर के अंदर एंटर नहीं हो. और एंड प्रोटेक्ट फ्रॉम डैम्पनेस, मैंने पहले ही बताया, विनाश से बचने के लिए, बेच से बचने के लिए, जो पानी आता है उससे बचने के लिए वो लोग अपना घर थोड़ा ऊपर बनाते, लैंड से थोड़ा ऊपर ताकि पानी अंदर नहीं आए. तो वी कैन कॉल दैट लाइक दैट ऑल्सो हाउसेज वर कंस्ट्रक्टेड ऑन द हाई प्लेटफॉर्म. हाउसेस कैसे कंस्ट्रक्ट करते हो? हाई प्लेटफॉर्म है. क्यों करते हैं? बिकॉज टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम फ्लड एंड डैम्पनेस. ऑन द फीचर ऑफ हाउसेस ऑफ हड़प्पा वॉज दैट द मेन गेट ओपन इन द लेन्स रेदर देन टूवर्ड्स द मेन रोड. मतलब कि हमारा उनका जो घर का होता है, मकान बनाते हैं, जो मेन गेट होता है उनका, वो कहाँ पे होता है? लेन्स में. लेन्स मतलब क्या बोलते हैं? आपने देखा होगा कि थोड़ी छोटी छोटी गलियां होती, छोटे छोटे एरिया होते हैं, गलियां होती, वहां पे उनका मेन गेट ओपन होता है. मेन रोड, जैसे मेन रोड होता है वहां पे उनका गेट बना होता नहीं था. तो मेन गेट कहाँ ओपन होता है? इन द लेन्स. लेन्स में ही उनका मेन गेट ओपन होता है रेदर देन टूवर्ड्स द मेन रोड. सो अगेन आई एम टेलिंग यू कि हाउसेज ऑफ हड़प्पा वॉज दैट द मेन गेट ओपन इन द लेन्स. मेन गेट कहाँ ओपन होता है? लेन्स rather than towards the main road. Main road पे नहीं होता था उनका मेन गेट, उनका मेन गेट लेन्स में होता, यानी गलियों में होता है. यह सिंगल एंड डबल स्टोरेज हाउसेस वर सीन. तो यहाँ पे कैसे हाउस होते थे? सिंगल स्टोरेज मतलब कि वन फ्लोर एंड डबल स्टोरेज मतलब कि टू फ्लोर की बिल्डिंग. तो उस टाइम के लोग भी सिंगल फ्लोर एंड डबल फ्लोर, यानी सिंगल स्टोरेज एंड डबल स्टोरेज हाउसेस वर सीन, हमें देखने को मिलते थे उस टाइम के लोग भी. रोड्स वर वेरी कंफर्टेबल. उस टाइम की रोड भी बहुत कंफर्टेबल थी. देयर वर टू हाईवेज इन द सिटी.
अब कितने हाईवे थे सिटीज में, हरप्पा सिविलाइजेशन में हाईवे तो था, तो हाईवे किसमें डिवाइड हुआ था, टू, तो देयर वर टू हाईवे इन द सिटी, वन ऑफ विच कनेक्ट नॉर्थ विथ साउथ, एक हाईवे था वो कहाँ कनेक्ट होता था, नॉर्थ विथ साउथ, एंड दूसरा द अदर कनेक्ट ईस्ट विथ वेस्ट. प्लीज बी अलर्ट, ध्यान से सुनना कि हाईवे, देयर वर टू हाईवे, दो हाईवे थे, एक हाईवे कनेक्ट होता था नॉर्थ के साथ में साउथ, तो नॉर्थ विथ साउथ, एंड अदर कनेक्ट विथ द ईस्ट विथ वेस्ट. नाउ यर स्ट्रीट्स वर पैरेलल टू द मेन रोड. स्ट्रीट्स यानी क्या होती है, शेरी, जो शेरी हम सुंदर है देखते काफी जगह पे, तो स्ट्रीट्स वर पैरेलल टू द मेन रोड, यानी कि यहाँ पे स्ट्रीट्स है और यहाँ पे होगा मेन रोड, यहाँ पे स्ट्रीट स्ट्रीट और यहाँ पे क्या होता है मेन रोड, यानी दोनों पैरेलल बने हुए थे, रिवर में पैरेलल टू ईच अदर. ओके, रोड इंटरसेक्ट ईच अदर एट राइट एंगल. रोड कैसे इंटरसेक्ट होते थे किसी को, राइट एंगल में, रोड इंटरसेक्ट ईच अदर एट राइट एंगल. रोड्स एंड स्ट्रीट्स वर ऑर्गेनाइज्ड इन अ सच मैनर दैट होल टाउन कुड बी डिवाइडेड इनटू स्क्वायर एंड रेक्टेंगुलर सेक्शन. रोड और स्ट्रीट्स ऐसे बने हुए थे कि हमें ऐसा लगता था पूरा टाउन, होल टाउन डिवाइडेड है, किसमें डिवाइडेड है, स्क्वायर एंड रेक्टेंगल. सो द रोड्स एंड स्ट्रीट्स वर ऑर्गेनाइज्ड इन अ सच मैनर, रोड्स और स्ट्रीट ऐसे बने हुए थे, वैसे ऑर्गेनाइज हुए थे, दे वर वेल मेड इन सच अ मैनर दैट होल टाउन, पूरा टाउन डिवाइडेड होता था, होल टाउन को भी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगुलर सेक्शन. एविडेंस ऑफ नाइट स्ट्रीट सिस्टम हैज आल्सो बीन ऑब्टेंड ऑन द पब्लिक रोड्स. जैसे हमारे यहाँ पे भी अभी देखते हो कि रात को क्या होती है, स्ट्रीट लाइट, सो पब्लिक रोड पे हम लोग देखते हैं हाईवे पे स्ट्रीट लाइट्स होती रात को, वैसे उस टाइम पे भी हमें ये प्रूफ मिला है कि नाइट लाइट सिस्टम एंड स्ट्रीट लाइट सिस्टम हैज आल्सो बी ऑब्टेंड ऑन पब्लिक रोड. उस टाइम पे भी नाइट लाइट सिस्टम वॉज देयर, स्ट्रीट लाइट उस टाइम पे भी थी रात को पब्लिक रोड पे. देयर वॉज हाईली डेवलप्ड एंड सिस्टमेटिक सिस्टम फॉर डिस्पोजल ऑफ वॉटर इन हरप्पा सिविलाइजेशन. उस टाइम पे भी पानी निकालने का सिस्टम था, डिस्पोजल ऑफ वॉटर सिस्टम इज देयर, वो भी सिस्टमेटिक से ही बनाया हुआ था. कैसे बनाया हुआ था, फॉर दैट वी विल स्प्रिंग द वॉटर फ्रॉम ईच हाउस फ्लो इनटू स्मॉल सीवर एंड फ्रॉम स्मॉल सीवर टू द लार्ज सीवर. उस टाइम पे भी क्या होता था, घर में से जो वेस्टेज पानी निकालने का सिस्टम, पानी निकालना होता है तो क्या होता था, पहले वो वेस्टेज पानी कहाँ जाता था, स्मॉल पाइप में, स्मॉल सीवर में, स्मॉल पाइप में जाता था, और स्मॉल पाइप में से फिर वो लार्ज पाइप में पानी जाता था. ओके, सो वाटर अभी वो लार्ज पाइप में से कहाँ जाता है, वाटर फ्रॉम लार्ज सीवर फ्लोड आउट ऑफ द सिटी टाउन, फिर वहां से वो पानी डायरेक्ट टाउन के बाहर फ्लो होता था. सो हमने देखा उस टाइम के लोग भी ऐसे सिस्टमैटिक पानी निकालने का सिस्टम बनाया था. अ पब्लिक पार्क हैज बीन फाउंड इन मोहनजोदड़ो. पब्लिक पार्क आप देख रहे होंगे पिक्चर 3.2, उसमें लिखा हुआ पिक्चर पब्लिक पार्क मोहनजोदड़ो. सो पब्लिक पार्क हैज बीन फाउंड इन मोहनजोदड़ो. पब्लिक पार्क उस टाइम में बना था, कहाँ पे फाउंड हुआ था, ये मोहनजोदड़ो में. सो पब्लिक पार्क हैज बीन फाउंड इन मोहनजोदड़ो. इन द सेंटर ऑफ दिस पब्लिक पार्क इज अ पॉन्ड फॉर बाथिंग. वो क्या है, एक पॉन्ड है, पॉन्ड है किसके लिए, फॉर बाथिंग. यू विल सी द पिक्चर अगेन, आई एम टेलिंग यू 3.2 में दिखाया हुआ पब्लिक बाथ ऑफ मोहनजोदड़ो, और छोटा सा पॉन्ड है जहाँ पे पब्लिक बात करने आती थी, जहाँ पे लोग नहाने के लिए आते थे, जैसे हम लोग स्विमिंग पूल में जाते हैं वैसे उस टाइम पे भी पब्लिक बात था. देयर आर स्टेप्स अरेंज ऑन द बोथ साइड्स टू गेट इनटू द पॉन्ड. आप देख रहे होंगे पिक्चर में कि स्टेप्स बनाए, दोनों तरफ स्टेप्स बनाए अंदर जाने के लिए, सीढ़ियां बनाई हुई है यानी कि स्टेप्स. तो अंदर जाने, पॉन्ड में जाने के लिए सीढ़ियां बनाई है, वहां से लोग पॉन्ड में नहाने के लिए जाते थे, वहीं से बाहर आते थे. सो वी कैन कॉल द स्टेप्स वर मेड टू गो इनटू द पॉन्ड फॉर बाथिंग. देयर आर स्टेप्स अरेंज ऑन द बोथ साइड्स टू गेट इनटू द पॉन्ड. देयर आर चेंजिंग रूम्स अराउंड द पॉन्ड. पॉन्ड के आसपास क्या है, चेंजिंग रूम्स भी है. दिस पब्लिक बाथ वुड हैव बीन यूज्ड ऑन फेस्टिवल्स और रिलीजियस ओकेशंस. ये पब्लिक बाथ कब यूज होता था, जब भी कोई फेस्टिवल होता था तब
या फिर कोई रिलीजियस ओकेशन होता है तब ये पब्लिक बाथ यूज करते थे। इन एडिशन टू दिस, इसके अलावा भी क्या है, द पिलर हाउस इज यूज एज अ असेंबली हॉल हैव आल्सो बीन फाउंड इन द मोहनजोदड़ो। पिलर हाउसेस बने हुए थे जिसको वो लोग असेंबली हॉल की तरह यूज करते थे। सो पिलर हाउसेस यूज एज असेंबली हॉल, वो कहाँ पे मिले थे, वो भी मिला था कहाँ पे, हैव आल्सो बीन फाउंड इन द मोहनजोदड़ो में, वो भी मिला था। ओके, हड़प्पा इज एन आर्कियोलॉजिकल साइट लोकेटेड इन द मॉन्टगोमरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब करंटली इन पाकिस्तान। हड़प्पा है वो कहाँ पे लोकेटेड है, मॉन्टगोमरी डिस्ट्रिक्ट में, कहाँ पे है वो, पंजाब, पर अभी वो कहाँ पे है, पाकिस्तान में, पहले वो इंडिया में था पर अभी वो कहाँ पे है, पाकिस्तान में। सो हड़प्पा कहाँ पे आया है, पाकिस्तान। ओके, अब कौन सा डिस्ट्रिक्ट, मॉन्टगोमरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब बट नाउ इज इन पाकिस्तान, पाकिस्तान। हड़प्पा मस्ट हैव बीन द मेन टाउन ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, द मेन फीचर ऑफ हड़प्पा इज इट्स ग्रेनरी। मेन फीचर क्या, उसकी ग्रेनरी, उसके अनाज के बारे में, ग्रेनरी। अबाउट 12 ग्रेन स्टोर्स हैव बीन फाउंड ऑन द बैंक ऑफ रिवर रव, हड़प्पा कहाँ पे, बैंक ऑफ रिवर में के पास में ही आया हुआ है और पाकिस्तान में, और वहां पे 12 ग्रेन स्टोर्स यानी कि बड़ी बड़ी ग्रेन स्टोर करने के लिए बिल्डिंग्स बनी हुई, 12 है जो लार्ज बिल्डिंग, ग्रेन स्टोर मतलब कि लार्ज बड़ी बड़ी 12 बिल्डिंग, 12 बिल्डिंग है जहाँ पे लोग अपने ग्रेन स्टोर करते थे, अनाज को स्टोर करके रखते थे। तो कितनी बिल्डिंग्स थी, ग्रेन स्टोर कितने थे, 12 ग्रेन स्टोर हैव बीन फाउंड ऑन द कार्पे ऑन द बैंक ऑफ द रिवर रवि। ओके, क्लियर हड़प्पा, आई होप यू अंडरस्टैंड। नाउ वी विल स्टडी अबाउट लोथल, लोथल कहाँ पे आया है, वहां पे कैसा है, कहाँ पे है। फॉर दैट लोथल इज अ सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ बैंक्स ऑफ भोगावर रिवर इन धोलका तालुका अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट। लोथल कहाँ पे है, अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट में आया है एंड धोलका तालुका में। लोथल इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ भोगावर रिवर, कौन सी रिवर, भोगावर रिवर, कहाँ पे, कौन से तालुका में, धोलका तालुका, एंड विच डिस्ट्रिक्ट, अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट। लोथल इज सिचुएटेड इन द अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट रिवर और भोगावर रिवर एंड धोलका तालुका। लोथल वॉज अ कमर्शियल पोर्ट, इज इम्पोर्टेंट फॉर कमर्शियल पोर्ट, मतलब जहां पे थिंग इम्पोर्ट होती है और एक्सपोर्ट होती है, इम्पोर्ट होती है एक्सपोर्ट होती है, एंड एन इंडस्ट्रियल टाउन इन एंशियंट टाइम्स, इंडस्ट्रियल टाउन भी है पुराने जमाने में, एंशियंट टाउन मींस टू ओल्ड। अ स्ट्रक्चर मेड ऑफ ब्रिक्स हैज बीन फाउंड इन द लोथल, लोथल में क्या है जो स्ट्रक्चर कैसे बने हुए, ब्रिक्स से, ईंट से बने हुए है, वो चीजें भी हमें मिली है, फाउंड इन लोथल। इट इज कंसिडर्ड दैट इट मस्ट हैव बीन अ डॉकयार्ड, डॉकयार्ड, डॉकयार्ड मतलब क्या होता है, जहाँ पे शीप्स बनती भी है और रिपेयर होती है, मेंटेन होती है, उसको बोलते हैं डॉकयार्ड्स। तो लोथल में क्या होता है, इट इज कंसिडर्ड दैट इट मस्ट हैव बीन अ डॉकयार्ड एरिया विथ रिपेयरिंग एंड मेंटेनिंग शिप्स, जहाँ पे शिप्स बनती है, रिपेयर होती है। ओके, इट कैन बी अज्यूम दैट वेसल यानी शिप्स अराइविंग हियर वर यूज फॉर लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ गुड्स, मतलब लोडिंग एंड अनलोडिंग यानी शिप्स जो आती है उसके अंदर हम लोग सामान रख के वो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है। ओके, सो इट इज यूज फॉर लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ गुड्स। इन एडिशन वेयर हाउसेज एंड बीज फैक्ट्री हैव बीन फाउंड हियर, लोथल में और क्या क्या है, वेयर हाउसेज मतलब की गोडाउन्स है। ओके, वेयर हाउस मतलब गोडाउन्स, गोडाउन्स एंड बीज मतलब क्या होता है, आप देखे होंगे मोती, व्हाइट मोती, रेड मोती, जो भी देखते हो मोती, उसको बोलते हैं हम लोग बीज, उसकी फैक्ट्री भी लोथल में है। सो इट कैन बी सेड दैट लोथल वॉज अ प्रॉस्पेरस पोर्ट ऑफ एंशियंट इंडिया एंड इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन मस्ट हैव बीन डन थ्रू द पोर्ट ऑफ लोथल। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि लोथल क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट था ऑफ एंशियंट इंडिया एंड इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। वहां पे इंटरनेशनल ट्रेड मतलब कि व्यापार, फॉरेन कंट्रीज में भी उसका व्यापार होता था, वहां से होता था लोथल से, और हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड मस्ट हैव बीन फाउंड थ्रू द पोर्ट ऑफ लोथल। ओके, नाउ यू सी द डॉकयार्ड ऑफ लोथल पोर्ट, आप देख रहे होंगे जहाँ पे शिप्स बनती है, रिपेयर होती है, मेंटेन होती है। ओके, नाउ हड़प्पा आई होप अंडरस्टैंड, लोथल के बारे में हमने पढ़ लिया। नाउ वी विल स्टडी अबाउट डोलावीरा, डोलावीरा कहाँ पे है,
Dholavira is an archaeological site located in the Khadirbad area in Machau Taluka in Kutch district. आपने तारक मेहता देखा होगा, उसमें बार बार उजिटलर बोलता है बचाओ, वो कच्छ में आया है. ओके, सो धोलावीरा इज एन आर्कियोलॉजिकल साइट. कहाँ पे लोकेटेड है? खादिरबेट एरिया में. वो कहाँ पे है? खादिरबेट एरिया कहाँ पे है? बचाओ तालुका इन कच्छ डिस्ट्रिक्ट में. इन कच्छ धोलावीरा इज इन कच्छ डिस्ट्रिक्ट एंड तालुका बचाओ तालुका. ओके, एंड इज लोकेटेड नियर द खादिरबेट एरिया. Generally, the Harappan towns are divided into two parts. Harappan ka towns are divided kisme hota hai? Two parts mein divided hai. Balechur. While the towns of Dholavira is divided into three parts. Jo Dholavira parts, Harappan ka two parts mein divided hai. Okay? But jo Dholavira district hai, Dholavira is divided into three parts. Dholavira kitne parts mein divided hai? Three parts mein. Means we can also call trilateral. Kaun se parts hai? Citadel Fort, Upper Town and Lower Town. Again, I am telling you, Dholavira is divided into three parts. Citadel Fort, Upper Town and Lower Town. The main specialty of Dholavira Town is rainwater harvesting system and stadium. Dholavira mein sabse badi specialty kya hai? Harvesting of rainwater. Yani ki jo pani, rainwater yani ki बारिश का पानी जो आता है उसको बचा के रखने का सिस्टम है वहाँ पे एंड स्टेडियम. सो धोलावीरा की स्पेशलिटी क्या है? तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम एंड स्टेडियम, दिस टू. ओके, नाउ वी विल स्टडी अबाउट कालीबंगर. तो कालीबंगर टाउन ऑफ राजस्थान वॉज द हेड क्वार्टर ऑफ एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन इन हड़प्पन सिविलाइजेशन. कालीबंगर टाउन कहाँ पे आया है? राजस्थान. ओके, कालीबंगर राजस्थान. तो वहां पर मेन रिवोल्यूशन क्या होता था? एग्रीकल्चर. इट इज अबाउट मेन अबाउट एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन. सो द रिमेन्स ऑफ फार्मर्स यू प्रोवाइड प्रूफ ऑफ दिस. वहां पर रिमेन्स मतलब क्या होता है? मैंने पहले बोला कि रिमेन्स मतलब क्या होता है? एविडेंसेस. ओके, सो वहां पे हमें एविडेंसेस किसकी मिली है? फार्म्स की, खेती की. दे प्रूफ प्रोवाइड प्रूफ ऑफ दिस. द कॉपर रेसिड्यू फाउंड हियर प्रूव दैट कॉपर टूल्स मस्ट हैव बीन मैन्युफैक्चर्ड हियर एंड दिस टूल्स माइट हैव बीन यूज्ड इन एग्रीकल्चर. वहां पे हमें कालीबंगर में ये प्रूफ मिला है कि खेती है वहां पे, एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन हो रहा है वहां पे. और दूसरा प्रूफ ये मिला है हमको कि कॉपर के रिमेन्स यानी कॉपर रिमेन्स मिले वहां से, और वो कॉपर टूल्स मस्ट भी हम लोग यूज करते थे, प्रोड्यूस करते थे, और वो हम लोग यूज करते थे एग्रीकल्चर के अंदर. कॉपर टूल्स है हम लोग काली बंगाल में प्रोड्यूस होते थे, वहीं पे बनते होंगे. एंड द टूल्स माइट हैव बीन, और वो कॉपर टूल्स है वो एग्रीकल्चर में यूज करते होंगे. ओके, सो काली बंगाल इज अबाउट मेन अबाउट एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन एंड द कॉपर टूल्स आर फाउंड एंड दैट कॉपर टूल्स इज यूज फॉर द एग्रीकल्चर पर्पज. ओके, नाउ Thus, the town planning of Indus civilization was well organized. हम लोग बोल सकते हैं कि जो टाउन प्लानिंग था इंडस सिविलाइजेशन मीन हड़प्पा सिविलाइजेशन वॉज वेल ऑर्गेनाइज. बहुत अच्छी तरह से वेल डेवलप हुआ है, वेल इंजीनियर एंड वेल प्लान एंड एफिशियंट मीन सफिशियंट. इट इज अ वंडरफुल रिफ्लेक्शन ऑफ द गवर्निंग पावर ऑफ रूलिंग एलाइट. द इंटेलिजेंस ऑफ द इंजीनियर एंड क्राफ्टमैनशिप ऑफ द क्राफ्टमैन. वो बहुत अच्छी तरह से बनाया हुआ है. एलाइट मीन्स इम्पोर्टेंट सोशियल पावरफुल. सो वी कैन कॉल दैट कि हड़प्पा सिविलाइजेशन का जो टाउन प्लानिंग था वो बेस्ट था, वेल इंजीनियर, वेल प्लान एंड वॉज सफिशियंट. एंड इट इज ऑल्सो वी कैन ऑल्सो कॉल इट इज अ वंडरफुल रिफ्लेक्शन ऑफ गवर्निंग पावर ऑफ रूलिंग एलाइट. इंटेलिजेंस द इंटेलिजेंस ऑफ द इंजीनियर्स एंड क्राफ्ट. जो इंजीनियर्स ने अपनी दिमाग यूज किया है, इंटेलिजेंस यूज किया है, वो भी बहुत बेस्ट तरीके से किया है. एंड द क्राफ्टमैनशिप ऑफ क्राफ्टमैन. ओके, नाउ टिल हियर आई होप यू आर क्लियर. ओके, नाउ वी विल स्टडी अबाउट द इकोनॉमिक लाइफ इन द हड़प्पन सिविलाइजेशन. इकोनॉमिक मीन्स रिलेटेड टू द मनी, उनकी मनी में कैसा था. द इकोनॉमिक लाइफ इन द हड़प्पन सिविलाइजेशन. People of Indus Valley civilization were engaged in the various economic activities like agriculture, like farming, livestock rearing means domestic animals, we can call rearing, trade yani vyapar,
सेल्फ इंडस्ट्री इन एग्रीकल्चर दे प्रोड्यूस क्रॉप्स। एग्रीकल्चर में वो लोग कौन से क्रॉप्स प्रोड्यूस कर रहे थे? वीट, बाले, पीस, सीसम, सीसम यानी तल, ओके, मस्टर्ड यानी राई एक्सेट्रा। दे यूज प्लाउ टू प्लाउ द लैंड। वो लोग क्या यूज करते थे? प्लाउ यूज करते थे लैंड को प्लाउ करने के लिए। दे रियर्ड एनिमल्स लाइक काउस, बफेलो, गोट्स एंड बुलर्स। वो कौन से एनिमल्स यूज करते थे? काउ, बफेलो, गोट्स एंड बुलर्स, ये एनिमल्स वो लोग यूज करते थे। दे वर एंगेज इन द इंटरनल एज वेल एज इंटरनेशनल ट्रेड। एंगेज मीन्स इन्वॉल्व। वो लोग इन्वॉल्व थे कौन से किसमें इन्वॉल्व थे? इंटरनल यानी उनके अंदर अंदर ही हड़प्पा में, एज वेल एज इंटरनेशनल ट्रेड यानी बाहर फॉरेन ट्रेड भी वो लोग करते थे। हिस्टोरियंस बिलीव्ड दैट कॉटन फ्लोर प्रोड्यूस्ड हियर। ऐसा बिलीव करते हैं कि हम लोग की कॉटन फ्लोर वहीं पे ही प्रोड्यूस होता था, वहीं पे ही बनता था। यूज्ड टू रीच मेसोपोटामिया एंड इजिप्ट वाया मेसोपोटामिया। वो कॉटन फ्लोर कहाँ पे सेंड करते थे, कहाँ पे भेजा जाता था? मेसोपोटामिया एंड इजिप्ट। In addition of this, उसके अलावा people living here were also involved in professional like pottery। उसके अलावा भी लोग क्या इसमें ज्यादा involved करते थे, इसमें और भी activities करते थे वो लोग, इसमें professions थे वो लोग। Pottery यानी हम लोग देखते हैं मिट्टी clay से बनाते हैं बर्तन, उसमें भी expert थे वो लोग। Metal work also they were good। Beads making यानी मोती बनाने में भी expert थे। And sculpture एक्सेट्रा, sculpture means idols एक्सेट्रा। So we have already studied about town planning and economic life in Harappan civilization। Children, I hope you understand clearly। आप लोग को यहाँ तक पूरा समझ में आया होगा। I hope you read the lesson clearly। If you have any doubt, please you can ask me। Till then, thank you, bye bye।